Everybody is observing that the field of law has evolved. It is becoming more and more dynamic, and there is need for interdisciplinary approach. So we have started the School of Law. We have brought in different courses so that students can prepare themselves. Because at this current situation, a lot of situations and a lot of problems have to be sorted out legally. We see problems happening every day in our society. So MIT ADT School of Law has started providing new courses. I'll just mention a few. The ones which are very much important under School of Law. There are different institutions as well. But under School of Law, we are providing BBA LLB course. Now, BBA LLB course is after 12th standard. It is a 5-year course, which is an integrated course where you will be getting 2 degrees. BBA, Business Administration, and LLB. The second course which we have started, it is LLB, Bachelor of Law, which is after graduation. It is a 3-year course. We also have Master Program. It is a 2-year course, LLM. And we are also providing the postgraduate diploma in certification in legal journalism. So we are also providing, that is a 1-year course, you can do it online as well. So that is also which we are providing. Along with that, we do also have a PhD program where people can enroll for doing PhD in law. We have 2 specializations in master program. One is intellectual property rights, which are linked to patents, copyrights, geographical indications, etc. And another specialization is cyber law. Because specifically after Corona, cyber crime has increased a lot, and there are a lot of people who require experts who are experts at cyber law as well as cyber crime, both of them. So these are all the new courses which we have started. And I hope that majority of the students do make use of such courses and do graduations in the field of law, which will really help them, not only themselves, but also our society. Because law, just not financially, but also socially, becomes important to each and every individual. I'll just hand over the mic to Professor Subodh Dev, sir. He'll just carry forward. Thank you. I'd like to highlight a few major points about the career opportunities in the law. As we have started this course, and as my colleague has already elaborated about the various activity, or you can say the course is offered by the MIT ADT University School of Law also, which we have started. Now, talking about the career opportunities in law, now each and every individual nowadays require one lawyer. Always you will see now that you require one family doctor and you require one lawyer. There is now a need everywhere you can say that you should have the knowledge of law everywhere. So it has become a need that, if so, our university has focused on that, we should also offer the courses of law. And here you will see that as a career opportunities in the law also, though many opportunities have been increased, you will say there is now legal courses outsourcing where people can directly go to the multinational companies. There is also, you can see, in the legal department of each and every banks, corporates, everywhere there is a need of a lawyer. Also in the practice field also, lawyers, there is a high demand if you have that quality of legal education, which we are providing over here. And also in the field of criminal law, civil law, everywhere, definitely a good lawyer is always required. Also, I would like to state over that in case of taxation matters also, I have seen that these paralegal courses are very, very effective, which will include a diploma in taxation laws. Now we have course of LLM in intellectual property laws, cyber laws. Also in GST litigation, I have seen that especially in the high courts and the tribunals, that is called as the ADRs, alternative dispute resolution systems, which are been developed and which have been gained so much of importance that many of the chartered accountants, company secretaries, now they are also coming into legal field because there is a huge scope for practice in the field of say GST litigation, income tax litigation. We have tribunals, that is appellate tribunal, there you can go in appeal to the high courts as well as the Supreme Courts also. So the need of the lawyer is everywhere, it is necessary. It is not that I am into some another course, I should not do law or should not study law. Definitely everybody, I will appeal over here that you should, there is a need to have a lawyer at home, and you should have a legal knowledge at least. So that's why we, as a career opportunities in the law, I will definitely say that
please do join us for this, as we are imparting good quality legal education in our School of Law, MIT EDT University School of Law. I would like to thank everyone for, I will just hand over the mic to Chandragan sir. Going to the question and answers, I would like to talk about the campus. See, our campus is widely spread across the 130 plus acres, and it is known for the legendary actor Raj Kapoor ji, because it has the name of a Vishwaraj campus. Vishwaraj campus. So why it is? Because it has earlier before our founding father Vishwanath Sarar sir, he purchased the land. Before that, it has been owned by the legendary actor Raj Kapoor ji, and there he has the studio named as the Raj RK Studio. It is also situated in the Mumbai, but earlier it was there in the that campus. Many, I don't remember because I don't belong from that generation, but I have heard that more than the 15 films and some scenes of the films have been shot there at the same campus. It is a very beautiful campus which also has the world largest dome, which has the height of 180 meters. These are also the one of the specialties and unique capabilities of our campus. Also, we had the many sports infrastructures and many other things. As you all know, or you have must have been heard that MIT is known for the engineering colleges, because the first engineering college, the first private engineering college in the Maharashtra, have been formed by the Dr. Vishwanath Karar sir in the 1984 in the Pune. So after that, Dr. Mangesh Karar sir, who is the executive president of our institute, has decided to go beyond this specialty, which is the engineering. So this is why they have focused and formed the university under the name of Art, Design and Technology. So we have the courses in the field of art, design and the technology. So the technology also contains the engineering branches, design contains the architecture, civil and many other things. So one more specialty about our campus is the, we focus upon the holistic development of the students. Because as we you all know, abhi students aa rahe hain, unko matlab wo bahut hoshiyar hote hain, unko bahut sari cheeze pata bhi hoti hai, but they hamari university se pass out hone wala student ke paas mein kya hota hai, he will be a very good citizen of India, because we give them the value, we also give them the cultural values of our values, tradition and many other things. So this is all about the campus also. So taking the opportunity from this press conference, I would like to invite all of you to once come to the Pune. Aap kabhi bhi aap agar Pune mein aaye to ek bar zarur se campus ko visit kariyega. Aapko sabhi ko maine card diya hua hai. So you can directly contact to me and definitely visit and witness the world's largest dome and many other things. Okay, thank you so much for coming, and we can directly move forward to the questions now. See, if you have passed out 12th, okay, there is a course of BBA MLB, okay, 5 years course, as well as BLB also courses there for 5 years. So you can complete law by after 12th, after 5 years, which, so you will get the degree of law. There also, if you pass out law, you have to take, if you want to go in practice, you have to take sanat from the Bar Council, okay, and then you can start with your practice either in any of the court, district court, high court or supreme court also you can go. So if you want to stand in the courts, you have to take sanat. This is one of the options, one of the options. Now there is a number of options in the legal field just now. You can be a very good lawyer in case of land matters, in case of civil, criminal, family courts, then corporate lawyers are also been required. Then you have, as I told you just now also, direct taxes, indirect taxes, in taxation litigation, any litigation part also, a very good lawyer is required. So, law ki padhai ke liye, uski fees ki limit kitni hoti hai? Sir, ye to university matter karta hai, ye to hamari जी फीस स्ट्रक्चर बता दें बिल्कुल. देखिए, अगर आप 5 ईयर कोर्स को जाते हैं बीबीए एमएलबी, तो जो फी है वो पर ईयर 3 लाख रुपीज पर एनम है, हर साल का 3 लाख रुपए. बट
वी आर प्रोवाइडिंग स्कॉलरशिप्स बेस्ड ऑन द मार्क्स ऑफ 12th स्टैंडर्ड. तो अगर मैं आपको एग्जांपल दूं इसी का, तो अगर कोई बच्चा 12th स्टैंडर्ड में 90% या अबाउ लाता है, इट्स कंप्लीटली मेरिट बेस्ड, तो 50% स्कॉलरशिप दे रहे हैं. तो डायरेक्टली जो फी होती है वो बन जाती है 1,15,000. उसके बाद अगर कोई बच्चा 75% लाता है, 70% लाता है, तो उसको 40% स्कॉलरशिप, तो फी बनती है 1,80,000. तो ऐसे हमने स्कॉलरशिप प्रोवाइड की है बच्चों को. ऐसा भी होता है कई बार कि बच्चा इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में नहीं होता, बट स्टिल उसके फैमिली में कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होते हैं. तो हम क्या करते हैं बच्चों से कि आप एक एप्लीकेशन दीजिए, आपके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स देखिए आपके ऊपर फाइनेंशियल लाइबिलिटीज क्या है, एंड वी डू सेंड दैट एप्लीकेशन टू अवर टॉप मैनेजमेंट एंड दे डू टेक अ डिसीजन इन फेवर ऑफ द स्टूडेंट. हम यही देखते हैं कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को एजुकेशन हमारे इंस्टीट्यूशन से मिले, तो हम पूरी कोशिश करते हैं. ऐसा नहीं, हम उसको लोन देने में भी हेल्प करते हैं. सो वी डू प्रोवाइड ऑल काइंड ऑफ फाइनेंशियल हेल्प आल्सो, कि वो इंस्टॉलमेंट में पैसे भर सकता है. ऐसा नहीं कि अगर आप जब तक पूरी फी नहीं भरोगे तो हम आपको एडमिशन नहीं देंगे, ऐसा नहीं है. वी अंडरस्टैंड मनी इज अ बिग इशू फॉर लॉट ऑफ पीपल, तो हम पूरा कोशिश करते हैं अलॉन्ग विद स्कॉलरशिप, अगर उसको और हेल्प चाहिए तो हम करते हैं. सर कुछ फीस माफ करते हैं? हाँ जी, स्कॉलरशिप के अंडर हम, जैसे मैंने बताया, माफ करते हैं. मतलब व्हाट लाइक आप क्या बोलो, लोन के बिना? सर लोन के बिना भी हम, जैसे मैंने बोला, इंस्टॉलमेंट्स में दे सकते हैं. पूरी तरह से बोल की जीरो ऐसा नहीं है सर. इकोनॉमिकली वीकर सेशन के लिए 10% कोटा है हमारे पास, तो उसके अंदर जो हमारी पॉलिसी है जो यूजीसी फॉलो करती है उसके हिसाब से हम करते हैं. यस सर, जैसे मैंने बताया, सर ने भी बताया कि MIT इज अ वेरी वेल रिनाउंड यूनिवर्सिटी. या एग्जैक्टली, तो हमारे यहाँ पे तो सेंट्रलाइज प्लेसमेंट सेंटर है जहाँ पे सारे हम HR लोगों के साथ हमारे एग्रीमेंट्स बन चुके हैं कि आपको कौन से लोग चाहिए. तो कोई बोलता है मुझे 4 इंजीनियर चाहिए, कोई बोलता है 2 लॉयर चाहिए, कोई बोलता है मैनेजर चाहिए. तो उनकी HR पॉलिसी के हिसाब से कि हमको इतना परसेंटेज या इतने मार्क्स या इतने सर्टिफिकेट्स होंगे तो बच्चा एलिजिबल बनता है. तो जो जो बच्चे उसमें एलिजिबल होते हैं सभी बच्चों को इन्फॉर्म करते हैं, मेल करते हैं कि आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, यहाँ पे इनका इतना पैकेज है. तो बच्चा जो है उसको व्हाट्सएप पे, उसको मेल पे, हम और पर्सनली भी हम जाके बताते हैं बच्चों को, तू एलिजिबल होता है तो तू अप्लाई कर ले. तो जितना ज्यादा उसका प्लेसमेंट हो सकता है उतना अच्छा है. अभी लास्ट ईयर तो मैक्सिमम पैकेज वो 71 लाख पर एनम मैडम. तो MIT की ब्रांड है, बच्चा कैसा पढ़ता है, उसके मार्क्स कैसे हैं, उसके बेसिस पे मैम उसको प्लेसमेंट होती है. हाँ जी, मैं थोड़ा सा सर ने होलिस्टिक डेवलपमेंट के बारे में बताया, उसके बारे में थोड़ा सा कहना चाहूँगा कि 2020 में गवर्नमेंट ने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पास की थी जिसमें ये होलिस्टिक डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं. तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे जो कोर्सेज हैं BBA, LLB, LLB, उसके अंदर होलिस्टिक डेवलपमेंट मतलब क्या है. बच्चा लॉ के साथ फॉरन लैंग्वेज सीखता है. हमने ऑप्शन दिए बच्चों को कि आप ये 4-5 ऑप्शन है फॉरन लैंग्वेज, आप उसमें से सिलेक्ट कर सकते हो. सेकेंड, देर इज ऑल्सो एन ऑप्शन फॉर क्रिएटिव आर्ट, परफॉर्मिंग आर्ट्स, मतलब इट कैन बी लिंक्ड टू डांस, म्यूजिक, पेंटिंग, स्केच, मतलब परफॉर्मिंग आर्ट्स में जो अलग अलग एट्रीब्यूट्स है उसमें से वो कर सकता है. उसके अलावा हम हेल्थ प्रैक्टिसेस भी इंक्लूड करते हैं कि बच्चे को हफ्ते में 1 दिन 2 घंटा मैंडेटरी उसको फिजिकल एक्टिविटी सिखाया जाता है, ग्राउंड फिटनेस, जिम में एक्सरसाइज कैसे करते हैं. उसके अलावा सूर्य नमस्कार, कोई कई बच्चों को फिटनेस का आज कुछ पता नहीं है कि सूर्य, योगा, मेडिटेशन, जुम्बा. एंड जैसे सर ने बताया, इतना बड़ा 125 एकड़ से ज्यादा हमारा कैंपस है, पीछे तो नदी है, बुरा बता नदी जाती है जहाँ पे रोइंग के स्पोर्ट बच्चों से ट्रेन किया जाता है. मैं खुद रोइंग करता हूँ, आई एम माई सेल्फ प्लेयर, मैं खुद आर्चरी खेल चुका हूँ. मैं खुद पिछले 3 सालों से लाइक 2022 से 2024 से इंडोर आर्चरी में नेशनल चैंपियन रह चुका हूँ और हूँ, अभी भी खेलता हूँ आर्चरी. तो ऐसे हम क्यों, बिकॉज दिस फैसिलिटीज आर देयर इन MIT में आर्चरी है जो आप नहीं देखेंगे. आर्चरी है, बॉक्सिंग है, बैडमिंटन है, टेनिस है, कबड्डी है, खो खो है, हॉकी है, क्रिकेट है, फुट क्रिकेट तो होता ही है, फुटबॉल है, और इन सभी चीजों को कोच है. इट्स नॉट दैट कि बच्चे जाके खेल रहे हैं. एवरी स्पोर्ट हैज अ कोच जो उस बच्चे को गाइड करता है ताकि हम उस बच्चे को नॉट ओनली इंटर यूनिवर्सिटी या यूनिवर्सिटी लेवल तक या स्टेट लेवल तक, ताकि वो बच्चा इंटरनेशनल तक खेल सकता है. और ये सिर्फ बच्चों को नहीं, इवन स्टाफ मेंबर्स को भी, जैसे मैंने खुद काम में करता हूँ तो हमको भी वो सपोर्ट करते हैं. बिकॉज होलिस्टिक डेवलपमेंट बच्चों के साथ हमारी जो एम्प्लॉइज हैं उनकी भी तो मेंटल हेल्थ और सब इम्पोर्टेंट है. तो वो भी सारे फैसिलिटीज हैं, स्विमिंग पूल है, जिम है ना. हाँ जी, मैंने जैसे बताया वी हैव अ 1 ईयर कोर्स पोस्ट ग्रेजुएट सर्टिफिकेशन लीगल जर्नलिज्म, जो उसकी फी है 30,000. वो 1 साल का होता है, ऑनलाइन सेशंस होते हैं शाम को 1 घंटा, 3:30 से 4:30 के बीच में 1 घंटा ऑनलाइन सेशन होता है. मैं खुद पढ़ाता हूँ.
सो लीगल जर्नलिज्म बेसिकली जैसे बहुत सारे जर्नलिस्ट होते हैं लॉ का थोड़ा सा नॉलेज कम पड़ जाता है तो कभी कभी डिफेमेशन या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऐसे प्रॉब्लम्स हो जाते हैं जो कि विच आर रिस्ट्रिक्शंस अंडर द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन दैमसेल्व्स. तो हम ये बताते हैं कि भाई आप जब लिखते हो तो लीगली करेक्ट कैसे लिखें क्योंकि थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है इधर का उधर हो गया तो बहुत बड़ा फर्क पड़ जाता है और आपको पता है कॉन्सिक्वेंसेस फिर अपॉलॉजी लेकर ये वो केस बन जाती है फिर एडवोकेट लगेगा आपको. तो इससे अच्छा है कि अगर पहले से अगर वो लीगली आपको पता है कि क्या गलत है क्या सही है तो दैट इज एनी टाइम बेटर. हाँ सर हाँ जी सुझा कैसे सर मैं इवन तो लॉ प्रोफेसर हूँ मेरा बेसिक ग्रेजुएशन सब कंप्यूटर इंजीनियरिंग है. मैंने कंप्यूटर इंजीनियरिंग करके मैंने एलएलबी एलएलएम किया हुआ. तो सर मैं एज अ मैं साइबर लॉ खुद पढ़ाता हूँ तो हमारी प्रिंसिपल मैम सर ना डॉक्टर सर मैम वो भी ऐसी हैं कि जो साइबर में एक्सपर्ट है. तो ये रियलाइजेशन ऐसा है कि डिमांड बहुत है मार्केट में. हमने ये स्टडी किया क्योंकि मैं जैसे साइबर क्राइम्स बढ़े 200 टाइम्स साइबर क्राइम बढ़ गए थे लॉकडाउन के समय पे बट देयर वर नो एक्सपर्ट्स. मतलब उनको लॉ पता है टेक्निक नहीं पता जिसको टेक्निकल पता है उनको लॉ नहीं पता. तो ये जो साइबर लॉ का जो कोर्स है उसके अंदर नॉट ओनली इंडियन लॉज बट ऑल्सो हमने इंटरनेशनल लॉ का कॉम्बिनेशन कर लिया कि हमारा लॉ स्थापित कैसे हुआ उसके इम्प्लीमेंटेशन कैसी हुई और प्रॉब्लम्स क्या है. ये पूरा मिलकर एक पैकेज है 2 साल का साइबर लॉ का क्योंकि आप देखेंगे कॉर्पोरेट लॉ बिजनेस लॉ कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ ह्यूमन राइट्स क्राइम में आपको हर इंस्टीट्यूट में ये स्पेशलाइजेशन मिल जाएंगे. साइबर लॉ और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स मतलब पेटेंट्स कॉपीराइट्स ट्रेडमार्क ज्योग्राफिकल इंडिकेशन ये बहुत रेयर है तो इसीलिए इसका डिमांड बहुत बढ़ रहा है क्योंकि इसमें एक्सपर्ट्स कम है. फ्यूचर तो यही है साइबर फ्यूचर तो आप सबके हाथ में मोबाइल है सब रिकॉर्डिंग जी जी. साइबर लॉ में अगर आप मुझे आईटी एक्ट बोलेंगे तो इट इज अराउंड 80-90 सेक्शंस अदर इट्स अ स्मॉल एक्ट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 इज द बेसिक एक्ट. वो बेसिक एक्ट है 2008 में उसका अमेंडमेंट हुआ है लेकिन अभी 2024 चल रहा है फिर भी कोई अमेंडमेंट नहीं हुआ है. दैट्स द सैड पार्ट एंड द टेक्नोलॉजी हैज एडवांस्ड सो मच कि प्रॉब्लमेटिक हो गया है. श्रेया सिंगल करके केस थी मैं जरूर कहना चाहूंगा उसमें एक सेक्शन 1066 से करके उसको हटा दिया गया. क्यों हटाया गया क्योंकि उसके अंदर की जो वर्डिंग थी वो वीक थी कि कोई भी कुछ भी लिख देता था मतलब किसी समाज किसी इंसान के किसी कम्युनिटी की फीलिंग्स. देखो मैंने शब्द का इस्तेमाल किया फीलिंग्स वो अगर हर्ट हो जाती है तो दैट इज वेरी वेरी वाइड इंटरप्रिटेशन. तो वो हटा देने के बाद आप आज देख सकते हैं सोशल मीडिया पे यू कैन सी दैट हाउ मेनी पीपल आर यूजिंग बैड लैंग्वेज एंड देयर इज नो कॉन्सिक्वेंसेस. तो कई बार ऐसा रियलाइजेशन आया कि वो सेशन हटाया जरूर बिकॉज समटाइम्स गवर्नमेंट वाज यूजिंग इट अगेंस्ट जर्नलिस्ट हु स्पीक अबाउट द गवर्नमेंट इन अ जो क्रिटिसाइज करते हैं तो हटा दिया गया. लेकिन अब ये रियलाइजेशन हो रहा है कि आप देखोगे सोशल बुलिंग या साइबर बुलिंग जो चल रही है कि हार्दिक पांड्या का एग्जांपल मैं देना चाहूंगा कि आईपीएल में मतलब प्लेयर है यार वो क्या कर रहे हो यू नो अभी सडनली देयर इज एम्पैथी सडनली देयर इज अभी उसका डिवोर्स होने वाला था वो भी नहीं हुआ. मतलब क्या लिख रहे हो क्या बोल रहे हो देयर इज नो कॉन्सिक्वेंस कोई कॉन्सिक्वेंस नहीं. इसलिए आई पर्सनली फील दैट वी डू नीड चेंजेस इन साइबर लॉ. डेटा प्रोटेक्शन एक्ट अभी आने वाला है कि हमारा डेटा ही मार्केट एजेंसी हमें कहाँ से भी कॉल आता है इंश्योरेंस ले लो कैसे आ रहा है हाउ एनीबडी कैन जस्ट गिव आउट पर्सनल इन्फॉर्मेशन टू एनीबडी दैट पर्सन नोज माय नेम माय एज माय जेंडर दैट पर्सन नोज माय अबाउट मी एवरीथिंग एंड देन दैट पर्सन इज सेइंग कि इसको इंश्योरेंस की जरूरत पड़ सकती है मेडिकल हेल्थ फोन आते हैं इनके पास हमारे नंबर जाते कैसे. इट्स अ टोटल मार्केटिंग स्ट्रेटेजी उसके लिए प्रोटेक्शन हमारी प्राइवेसी जो हम इंडिया में बिल्कुल वैल्यू नहीं कर रहे बट इन द कमिंग फ्यूचर प्राइवेसी इज गोइंग टू बी वेरी इंपॉर्टेंट. आप गूगल कीजिए सर आप सिर्फ गूगल कीजिए जैसे शूज खरीदने तो आपके फेसबुक पे इंस्टाग्राम पे सारे शूज के ऐड आएंगे. नो वन मोर थिंग इज दैट नाउ वी नीड द प्रोटेक्शन फॉर दैट इज सिक्योरिटी अगेंस्ट एवरी मेजर्स यू आई विल से. First, you must see now the way the artificial intelligence is going further. Everybody is now going to have a major challenge is to right to privacy of the person because everything is being cracked outside now. Here also you will need the law, okay, for artificial intelligence. You have seen the chat GPT, the chat bot, and what is now it is been going on just now where we are moving now. It is necessary to have cyber security everywhere, right to privacy everywhere. Now the next, if you see the NEP also, the policy, definitely they are going to change many things which will come in next 2 years, I will say. So it's a challenge and definitely it's a challenge to the law also because they have to frame. Now one more thing which the bills have been already been introduced, the four bills, that is the CRPC Act is now going to be gone now. So everywhere the changes have started already.
and so these scores have been there, and these are the changes which we are also implementing in our law courses also. So the thing is that definitely everybody should have such kind of knowledge, and the courses and all these things which we are also implementing according to the national education policies, which is also very important for everyone now. So this should be, as sir has stated rightly, that many cyber securities and cyber laws, intellectual property law, then taxation laws and all other subsidy courses are also need to be implemented. I also seen one course called FinTech Laws. It's very, very, very interesting course where all the finances, and you must have seen after the budgets also, many of the people go through behind the all kinds of the policies of the government. So how to read it? That is also one of the very important part and parcel of the legal education. It comes under legal also. In all the education, there is innovation. There is innovation, yes. Yes, sir. But mostly people don't want to be the advocate or even a doctor, because normally that's what's happening is it's commercialized. It's a part of, I think it's just a part of life. But in our course, we do have a subject called professional ethics, which has been implemented. Bar Council of India has introduced this particular subject, which they have made mandatory, professional ethics. So in that, we at least try to create awareness among the students that not, like, money is not everything. Certain cases, if such cases come, just avoid. See, this is what we can only tell the students, but at the end of the day, when the person goes outside the college, survival is a matter, he will take any case. That's a fact, that's a reality. We have to live in a practical world. We can't live in a world which is utopian. The first thing of any advocate is to protect their client. Uski privacy maintain karna, usko jitna, agar pata hai usne crime commit ki hai, to kam se kam saza dilwana. Ye kisi bhi advocate ka wo kaam hota hai. Ye uska professional ethic hai, advocate ka. उसको कम से कम सजा मिल जाए. अब वो मॉरली करेक्ट है, इनकरेक्ट है, इट इज ओपन, बिकॉज मॉरलिटी इज बेस्ड ऑन सब्जेक्टिविटी. आपकी मॉरलिटी अलग होगी, मेरी अलग होगी, आपकी अलग होगी. सो डिपेंड्स, बट हम एटलीस्ट बच्चों को बताते हैं फर्स्ट ईयर में. ये फर्स्ट ईयर का सब्जेक्ट है सर, ऐसा नहीं है कि फिफ्थ ईयर तक बच्चे रिजिड हो जाते हैं. ट्वेल्थ के बाद कैसे बच्चे थोड़े से मोल्ड हो सकते हैं, तो हम करने की कोशिश करते हैं सर. बट सोशलाइजेशन प्रोसेस, पेरेंट्स का इम्पैक्ट, फ्रेंड्स का इम्पैक्ट और हमारा टीचर्स का इम्पैक्ट, ये सब मिलकर एक बच्चा बड़ा होता है. So ultimately, whatever क्या decision लेता है वो तो उसकी choice है. But what, at least we as teachers, we try to bring about ethics in the students. अभी जो बारे में आपकी तैयारी. Yes, very good question again. जैसे CRPC, IPC और Indian Evidence Act, ये तीनों laws replace होने वाले हैं नए laws से. ये तीनों laws change होने वाले specifically related to crime. तो हमने क्या किया हुआ है, अभी जो हमारा syllabus है, पुराना syllabus पूरा हमने change कर दिया. पूरा हमने नया सिलेबस बनाया है जिसमें हम ये नए लॉस पढ़ाएंगे. एज पर न्यूज 1 जुलाई से ये स्टार्ट होने वाला था, बट देर आर पीपल वो सेइंग कि थोड़ा पोस्टपोन कीजिए क्योंकि ऐसा इमीडिएटली इम्प्लीमेंट करने में तकलीफ हो सकती है. तो देर आर पिटिशंस फाइल किया, आप थोड़ा सा डिले कर दीजिए, लेकिन लेट्स बी हैव टू सी. इसमें और एक प्रॉब्लम ऐसा है कि द विथ इफेक्ट फ्रॉम डेट, दैट इज द रिट्रोस्पेक्टिव एंड प्रोस्पेक्टिव, दैट इज विल बी द बिगेस्ट चैलेंज टू गवर्नमेंट ऑल्सो. तो केसेस विच आर बीन पेंडिंग इन द कोर्ट्स, which laws are to be now, after 1st July, whether they are going to continue or not, that is the biggest question. Okay, so that's why it might delay also. Delay ho sakta hai. Ho sakta hai. Humne, at our institution level pe, hum unko naya syllabus bana raha hai, purana wala nahi. Ab hua aise ki jo pichli batch thi, bole sir, humne to purana law padh liya tha, humko bhi nahi pata tha ki ye aane wale hain. To charcha ho rahi thi, lekin suddenly ab ho gaya, to I said, हमने ये भी कहा बच्चों को कि अगर आपको बैठना है फिर से उन सेशंस को, आप बैठ सकते हैं. इफ यू हैव टू लर्न द न्यू लॉ, अगर आप इवन लॉ सेकंड ईयर में चले गए हो या थर्ड ईयर में आगे चले गए हो, बट स्टिल इफ यू वांट टू सिट फॉर दोस सेशन, दे कैन सिट. तो हमने वो ओपन रखा है फोरम. एंड उसके अलावा भी हम एक स्पेसिफिकली कोर्स रखने वाले हैं बच्चों के लिए फ्री, जिनके लिए ये तीनों सब्जेक्ट्स को डिटेल में पढ़ाएंगे 10 दिनों में, पूरा डिटेल ओवरव्यू देंगे, ताकि जो बच्चे अगले साल पास मतलब निकल गए आगे, वो बैठ के भी वो पढ़ सकते हैं. तो ये भी हमने ऑर्गेनाइज किया हुआ है, लेकिन वंस द कॉलेज स्टार्ट्स इन द मंथ ऑफ जुलाई, तब हम निकलेंगे. सी यू मस्ट हैव सीन दैट द जीएसटी केम इन द ईयर 2017, ओके, स्टिल इट इज अनसेटल्ड लॉ अकॉर्डिंग टू अस. व्हाई? बिकॉज़ आफ्टर 7 इयर्स नाउ आल्सो स्टिल देयर आर नियर अबाउट 2000 नोटिफिकेशंस हैव बीन कम टू amend the laws. So in 7 years, if the law is, that law is not settled, how we can say that this is a new and it should be settled within one day? No, it will take time.
और सर एक छोटा सा एक छोटी सी इंफॉर्मेशन सबको देनी है कि कई बार ऐसा होता है कि बच्चा एंट्रेंस एग्जाम नहीं दे पाता, इज नॉट एबल टू गिव द एमएससीटी और एनी क्लैट जो लॉ के लिए एंट्रेंस के लिए इंपॉर्टेंट होता है, एंड यू हैव टू टेक एडमिशन बेस्ड ऑन एंट्रेंस एग्जाम. सो वी एट MIT ADT यूनिवर्सिटी वी आर प्रोवाइडिंग प्राइवेट एंट्रेंस एग्जाम फॉर ऑफ अवर ओन. हम हमारी खुद की पैरा सीटी कंडक्ट कराते हैं जो बच्चे मिस आउट कर जाते हैं. सो व्हाट वी डू इज टिल 26th ऑफ दिस मंथ यू कैन फिल द फॉर्म फॉर पैरा सीटी. 28th को एग्जाम होगी विच कैन बी गिवन ऑनलाइन सिटिंग एट योर होम. आप ऑनलाइन भी दे सकते हो, अगर आपको ऑफलाइन जाके सेंटर पे देना है तो वो भी ऑप्शन अवेलेबल है. तो आपका सेंटर आपको अलॉट किया जाएगा, आपका हॉल टिकट इशू होगा, आप ऑनलाइन भी दे सकते हो. 28th को एंट्रेंस एग्जाम है और 26th तक आप फॉर्म भर सकते हो. तो बच्चा जो मिस आउट कर जाता है, जो एंट्रेंस नहीं दे पाता या बहुत लो स्कोर है जिसको नहीं उसको एडमिशन नहीं हो रही है, तो हम डेफिनेटली उस बच्चे को हेल्प करते हैं थ्रू अवर प्राइवेट एंट्रेंस एग्जाम. तो ये भी इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट मैं आप समझ. मंथ ऑफ जुलाई में जो एडमिशन होने वाले हैं जी सर, वो किस तरह से मतलब ऑनलाइन में होगी या बच्चे को आकर वहाँ पे फॉर्म भर के एडमिशन लेना है, और कितने एडमिशन होते हैं जिसके बाद आपका कोटा फुल होता है? जी सर डेफिनेटली बताऊँगा आपको. जी हमारा BBA LLB के 60 का इंटेक है, LLB का 60 का इंटेक है, LLM का 20 है और पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा लीगल जर्नलिज्म 20 है. दिस इज द मैक्सिमम कोटा विच हैज बीन अवॉइडेड टू अस. और सर बच्चा ऑनलाइन भी एडमिशन ले सकता है और वो कैंपस में आके भी ले सकता है, बट डेफिनेटली जब एडमिशन हो जाती है पहले दिन वो कॉलेज आएगा तो वो अपना फिजिकली आके भी डॉक्यूमेंट हैंड ओवर कर सकता है या ऑनलाइन भी भेज सकता है. तो बच्चा अगर आउट ऑफ स्टेट है तो उसको पुणे में नहीं है तो उसको डिफिकल्टी जा रही, तो ऑनलाइन भी है ऑफलाइन भी है सर. जी जी सर, जैसे मैंने बताया स्कॉलरशिप पे डिपेंड करेगा आपके कि आप कितने परसेंटेज लाते हैं 12th के बच्चे का. तो जिस किस पे आपकी स्कॉलरशिप, जैसे अगर मैंने बोला कि 1.5 और आपका बच्चे का 90% अबव है तो 1.5 1,50,000 होगा इनटू 5. अगर आपको हॉस्टल की भी अगर फैसिलिटी चाहिए होगी तो वी प्रोवाइड इन हाउस, क्योंकि मैंने बताया सर ने भी बताया बहुत वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज है हमारे पास. 4 हॉस्टल्स हैं, 4 ही हॉस्टल्स को अटैच्ड मेस है, और अगर मेस 500 मीटर भी दूर है तो बस फैसिलिटी कि बच्चा बस से जाके मेस में बैठ के फिर से खाना खा के बस उनको वापस छोड़ती है. तो 4 हॉस्टल्स हैं, हॉस्टल की जो फी है वो 1,60,000 है, जिसके अंदर वी आल्सो प्रोवाइड फूड व्हिच इज फूड इज इंक्लूडेड. एंड जैसे मैंने बताया स्कॉलरशिप पे पूरा डिपेंड है सर. LLB का जो स्कॉलरशिप है दैट डिपेंड्स अपॉन योर ग्रेजुएशन मार्क्स. LLM का जो आपका है उसका स्कॉलरशिप डिपेंड्स ऑन LLB मार्क्स. तो आप जितना ज्यादा मार्क्स लाएंगे उतना ज्यादा स्कॉलरशिप मिलेगा. आपका पूरा मेरिट बेस्ड सिस्टम है सर. हाँ सर देखिए, हमारे पास हमारी एक विजिटिंग फैकल्टी है रोहन सर करके, तो वो वही लुक्स आफ्टर इंटरनेशनल सब्जेक्ट्स, तो उनकी काफ़ी पहचान है. तो हमारे यहाँ पे हम ऑनलाइन सेमिनार्स जिसको हम वेबिनार्स बोलते हैं वो कंडक्ट कराते हैं. इस पिछले ही सेमेस्टर में हमने 2 से 3 वेबिनार्स कंडक्ट करे जहाँ पे फॉरेन फैकल्टी अपने यूरोपियन कंट्रीज वहाँ से वो हमारे बच्चों को नॉलेज दे रहे थे कि नॉट ओनली अबाउट इंटरनेशनल लॉ बट ऑल्सो हाउ कैन यू मेक अ करियर इन इंटरनेशनल लॉ. उसमें भी बता रहे थे क्योंकि हमारे BBA LLB कोर्स में भी ऐसे सर्टन ऑप्शनल्स हैं जहाँ पे बच्चे सिर्फ इंटरनेशनल लॉ में स्पेशलाइजेशन कर सकता है, और अगर वो फॉरेन लैंग्वेज भी सीखता है तो वो जो कॉम्बिनेशन है कि अगर फ्रेंच पढ़ लेता है और इंटरनेशनल लॉ में स्पेशलाइजेशन करता है तो उसको आगे प्लेसमेंट में काफ़ी हेल्प होती है. कंपनीज चाहती है कि अरे इसको तो फ्रेंच आती है तो इसको यूरोप भेज सकते हैं, या जर्मन आती है, स्पेनिश आती है, तो उनको वो प्रीफर करेंगे, तो उसको आगे जाके जॉब मिलना थोड़ा सा आसान हो जाता है होलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करना. तो आप जो बोल रहे हो जो फॉरेन की फैकल्टी है वो ऑनलाइन आती है, अभी तक ऐसा नहीं ऑन कैंपस अभी तक तो सर कोई फॉरेन फैकल्टी नहीं आई, बट हमने ऑनलाइन ऑर्गेनाइज करा है. यस एंड वी आर प्लानिंग फॉर दिस टाइप ऑफ इंडिया या फिर महाराष्ट्र वर्किंग बड़े होके आते हैं सर. बहुत आई विल टेल यू माय नेम आल्सो. बताइए बता रहे सर. Bar Council of Maharashtra and Goa, now especially the president, the chairman of this, he's already been associated with us, okay? And, हमारा जो एसोसिएशन है Bar Council of Maharashtra and Goa के जो एडवोकेट्स हैं, सो मोर देन 200 to 300 एडवोकेट्स के साथ हमारा टाइप है. मतलब क्या है? मतलब हम हर बच्चे को फर्स्ट ईयर से उसका सेमेस्टर एग्जाम खत्म होने के बाद उसको हम इंटर्नशिप को भेजते हैं 1 month मैंडेटरी.
वो बच्चा हमारे पास आता है किस में करना है स्पेशलाइजेशन, कोई बोलता है क्राइम में करना है, कोई बोलता है सिविल में करना है, कोई बोलता है लैंड में, कोई बोलता है साइबर में. तो हमारे हर स्पेशलाइजेशन के लिए एक वकील होता है. तो उस पर्टिकुलर वकील के पास हम उस बच्चे को एक महीना के लिए इंटर्नशिप भेजते हैं. ये फर्स्ट ईयर से स्टार्ट होता है. नॉर्मल कॉलेज का क्या होता है, थर्ड ईयर ऑनवर्ड चालू होता है. हम फर्स्ट ईयर से बच्चे को भेजते हैं. तो जब तक वो अगर उस बच्चे ने जेन्युइनली अगर उसने पढ़ाई की जॉब, क्योंकि क्या होता है कई बार इंटर्नशिप पे जाते हैं बच्चे नहीं भी जाते हैं, छुट्टी पे चले जाते हैं, सीरियसनेस नहीं दिखाते. पर अगर बच्चा सीरियसली करेगा तो आफ्टर 5 इयर्स दैट स्टूडेंट विल हैव 10 इंटर्नशिप सर्टिफिकेट्स एंड द कंप्लीट नॉलेज ऑफ द फील्ड व्हिच इन व्हिच दैट स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड. तो एडवोकेट फिर तब तक आप जब बाहर निकलते हो तो आपके कोर्ट में जान पहचान भी हो जाती है. आप कोर्ट में जाते आते रहते हो, आपको पता है कि कहाँ पे कौन सा डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, कौन से कोर्ट के कौन हेड्स जज हैं, कौन एडिशनल जज है, हायरार्की पता चलने लगती है. किताबों में आप कितना भी पढ़ लो लेकिन जब तक आप कोर्ट में नहीं जाते प्रैक्टिकली आप जब नहीं सीखते तब तक बच्चों को समझ में नहीं आता. ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है. तो हम जैसे इंजीनियरिंग में बोलते हैं ना इंडस्ट्रियल कनेक्ट, वैसे हम बोलते हैं कोर्ट कनेक्ट की भाई. उसके अलावा हमारे पास मूड कोर्ट भी है. मूड कोर्ट कॉम्पिटिशन्स होती हैं जहाँ पे मूड कोर्ट मतलब एक रूम होता है जहाँ पे हमने वो आपने पिक्चर लिखा हुआ तारीख पे तारीख तारीख पे. वैसे कठहरा है वहाँ पे जज साहब की चेयर है, वहाँ पे वो कानून अंधा होता है, वो स्टैचू जो है जस्टिस वो है जिसमें पट्टी लगी हुई है, कठहरे हैं. तो एक बच्चे को एक कोर्ट का माहौल बनाया जाता है और उनको केस दी जाती है और उनको डिफेंड करना पड़ता है या अटैक करना पड़ता है. तो बच्चा जो होता है ऐसा नहीं कोर्ट में जाने के बाद अरे मैं कहाँ आ गया, ऐसा नहीं होता बच्चे को. तो वो जो ट्रेनिंग है वो भी हम स्कूल में प्रोवाइड करते हैं. वी हैव कंस्ट्रक्टेड वन मूड कोर्ट रूम इन आवर स्पेशल कॉलेज वेयर द ट्रायल्स हाउ द यू शुड आर्ग्यू विद द ओपोनेंट लॉयर्स दैट इज आल्सो बीन टॉट. टेजिस कॉलेज मूड कोर्ट you can say competitions are also been organized. Now you must have seen that all over India just now also maximum national law universities or you can say the law colleges in all over India they are organizing this international moot court competitions everywhere. And there the students from our university, suppose 3 students generally are been selected and they have been sent to all over universities where the competitions are been organized. And definitely I will tell you that I have seen in many universities that the judging of those moot court competitions were done by the sitting judges of high courts and supreme courts also. So these kind of exposures the students are been getting everywhere now. Okay, so we also have constructed a moot court room where the students will be from second year itself, they will be taught how to argue the case. Okay, and also in our library we have the all the softwares how you can trace the case laws, that is the LexisNexis, Manupatra, all these other legal tools where you can search the cases, not cases of district court of any you can say state high courts of any state and also supreme court cases. जी हाँ बिल्कुल बहुत सही सवाल है. उसका आंसर मुझे पता है. उसका मतलब सर मूवीज में उसका मतलब कुछ अलग दिखाया गया है कि अंधा कानून है दिखता नहीं है उसको. उसका रियल मीनिंग है उसकी जो पट्टी का रियल मीनिंग है कि द जो आदि जज है ही हैज टू बी नॉन बायस्ड. He cannot have prejudice. Actually, yes. मुझे फर्क नहीं पड़ता आपका रिलीजन क्या है, कास्ट क्या है, जेंडर क्या है, प्लेस ऑफ बर्थ क्या है, वो उसका एक्चुअल मीनिंग है. पर मूवीज में दिखाया जाता है कि भाई साहब अंधा ना कि दिखता नहीं है उसको. क्या नहीं दिखता, आपकी कास्ट, आपका रिलीजन, आपका जेंडर, वो नहीं दिखता. तो लॉ इज इक्वल टू एवरीबडी. आप इस देश के प्रधानमंत्री हैं या आप जर्नलिस्ट हैं या टीचर हैं, लॉ सभी के लिए समान है. करेक्ट. तो ये उसका एक्चुअल मीनिंग है उस पर्टिकुलर स्टैचू का कि वो पट्टी क्यों है आपको. दैट पर्टिकुलर जज हैज टू बी नॉन बायस्ड, नॉन प्रेजुडाइज्ड एंड हैव नो काइंड ऑफ फेवरेटिज्म टुवर्ड्स एनी वन पर्टिकुलर पार्टी. दैट इज द मीनिंग.